हेलो फ्रेंड्स, मेरी हेल्थ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे दो रेमेडी खांसी के लिए। फ्रेंड्स, ये जो मौसम चल रहा है इसमें खांसी सबको हो रही है, गला सबका खराब है, मेरा भी खराब है, बच्चों को बड़ों को सबको खांसी हो रही है। तो हम दो रेमेडी आपको आज बनाकर दिखाएंगे। मैं आपको याद दिला दूं, अगर आपने हमारा चैनल मेरी हेल्थ यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरी हेल्थ यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। आइए देखते हैं रेमेडी। ये काली मिर्च है, मैंने घर में ही इसको कूट लिया है, बारीक कर लिया है बिल्कुल। आप पाउडर भी ले सकते हैं, बाजार का आता है, लेकिन बाजार के पाउडर में मिलावट होती है, इसलिए मैंने घर की काली मिर्च कूटी है। ये डाबर हनी शहद है, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च है, 1 एंड हाफ हनी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। इसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए, ये खांसी की दवाई हमारी तैयार हो चुकी है, परफेक्ट दवाई है। ये दिन में 3 बार आपको हाफ टी स्पून लेनी है, खांसी आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर जो बच्चे मिर्च खाने वाले हैं वो बच्चे ले सकते हैं, लेकिन जो और ज्यादा छोटे बच्चे हैं, 6 महीने का बच्चा या 1 साल का बच्चा, वो काली मिर्च नहीं खा सकता, उसको धसका हो जाएगा। तो इसको हम रख देते हैं साइड। 1 साल से ज्यादा के बच्चे को दे सकते हैं हम, या फिर बड़े लोगों को। अब हम दूसरी रेमेडी बनाते हैं अपनी। ये अदरक का रस है, मैंने अदरक का रस निकाल के रख लिया है। अदरक को मैंने कद्दूकस किया, कद्दूकस करने के बाद मैंने अदरक को छन्नी में छान लिया और उसका रस निकाल के रख लिया। ये डाला मैंने अदरक का रस, तकरीबन 2 टेबल स्पून के करीब। अब इसमें डालेंगे हम हनी भी 2 टेबल स्पून के करीब हमने हनी डाला है इसमें। ये मेरे पास हनी की एक खाली बोतल थी, उसमें मैंने बना लिया। ये छोटे बच्चों के लिए ही बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। मेरा बेटा बहुत छोटा था, 6 महीने का, तब से मैं अपने बेटे को देती हूँ। थोड़ी उसे मिर्च तो लगती है, थोड़ी देर रोता है, लेकिन उसका गला ठीक हो जाता है। मैं बाहर की दवाइयाँ नहीं लाती, अपने बच्चों को अपने घर की ज्यादातर देती हूँ। इस तरह से हाफ टी स्पून के करीब। अगर छोटा बच्चा है आपका, 6 महीने का बच्चा, तो उसे हाफ टी स्पून दे सकती है। और छोटा बच्चा है, उसको मिर्च तो लगेगी, लेकिन आराम हो जाएगा थोड़ी देर बाद, थोड़ा रोएगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन अदरक कभी भी नुकसान नहीं देती है। काली मिर्च से जो है छोटे बच्चों को धसका लग सकता है, इसलिए बोली मैं। और ये टू टेबल स्पून बड़े के लिए, बच्चे के लिए हाफ टी स्पून, बड़े के लिए 2 टी स्पून लेना है। और दिन में 3 बार आप इसे ले तो इंशाल्लाह ताला आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और घर की रेमेडी है ये, बाहर से आपको कुछ नहीं लाना। शहद तो मोस्टली घर में होता ही है, नहीं तो आप शहद ले आइएगा और घर में आपके सामने रेमेडी तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेमेडी कैसी लगी फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आई तो प्लीज लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अपने कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा, और आपकी हेल्प कर सके। कीप वॉचिंग मेरी हेल्थ यूट्यूब चैनल। बाय बाय।